देखिए ये फिर अलग सिचुएशन है। काफ मसल्स अगर आप क्रैम्प्स आते हैं तो इसका मतलब हार्ट का स्ट्रेंथ कमजोर है। हार्ट का स्ट्रेंथ कमजोर है। तो ये हार्ट का स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं? कुंभक डायरेक्टली हार्ट की स्ट्रेंथ बढ़ाता है। तो कौन सा कुंभक करेंगे जिससे कि हार्ट की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी? तो अगर आपको एक्टिविटी करने में ज्यादा तकलीफ हो रही है तो आप हार्ट का कोर्स ज्वाइन कीजिए। अगर आप ये सोचते हैं कि आपको चलने फिरने उठने बैठने सीढ़ियां चढ़ने में ज्यादा तकलीफ नहीं है तो आप फिर ये प्रोग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर वेट बढ़ा हुआ है तो। क्योंकि इस प्रोग्राम में कुछ फिजिकली स्ट्रेनस चीजें भी हैं। कुछ ऐसी चीजें जो बैठ के कर सकते हैं, कुछ ऐसी चीजें जिसमें आपको बॉडी को मूव करना पड़ेगा। तो ये प्रोग्राम इस तरीके से डिजाइंड है कि आपके फिजिकल रेजिलियंस या स्ट्रेंथ काफी बढ़ाता है। ये प्रोग्राम ऐसा है कि स्पोर्ट्स के लोग भी कर सकते हैं इसको। और ये ओवरऑल अगर देखा जाए तो आपके पूरे ऑर्गन की स्ट्रेंथ को भी बढ़ाता है। मगर आप उतना एफर्ट लगाने के लायक हैं कि नहीं है ये आप डिसाइड करें। अगर आप ये सोचते हैं कि मुझे कोई भी थोड़ा बहुत भी लोड वाली एक्टिविटी करने में मुझे तकलीफ आ जाती है तो आप बीपीएन हार्ट का प्रोग्राम ज्वाइन करें। अगर आप ये सोचते हैं कि नहीं नहीं मैं एक्टिविटी कर सकता हूँ कर सकती हूँ। हाँ वेट भी बढ़ा हुआ है कह रहे हैं। इतना भी वेट नहीं बढ़ा हुआ, थोड़ा वेट है। हाँ तो आप डिसाइड करो। अगर आप फिजिकल एक्टिविटी करने में ज्यादा तकलीफ नहीं हो रही तो आप ये कोर्स कर लीजिए। अगर आपको लगता है थोड़ा भी एफर्ट जोर लगाने से सांस फूलने लग जाती है तो फिर बीपीएन हार्ट वाला प्रोग्राम कीजिए।